बच्चों, आज मैं आप सबको हाथी सुनाऊंगी क्लास में। हाथी जी भाई हाथी जी, हाथी जी भाई हाथी जी, हम बच्चों के साथी जी। हम बच्चों के साथी जी, पैर तुम्हारे खंबे जैसे, पैर तुम्हारे खंबे जैसे, हमें चढ़ा लो हाथी जी। हमें चढ़ा लो हाथी जी। पीठ तुम्हारी गद्दी जैसी, पीठ तुम्हारी गद्दी जैसी, सैर करा दो हाथी जी। सैर करा दो हाथी जी। गोल सूंड में पानी भरकर, गोल सूंड में पानी भरकर, हमें नहला दो हाथी जी। हमें नहला दो हाथी जी। बच्चों, तालियां बजाओ, खुश हो जाओ।